हेलो। आज हम स्वास्थ्य चर्चा में काली कांसी का जिक्र करेंगे। कांसी के बारे में का उपचार हम बताने जा रहे हैं। ये काली कांसी छोटे बच्चों, जो 1 साल से ऊपर के बच्चे होते हैं उनको होती हैं। आपने काली कांसी का नाम बहुत कम वैसे सुना होगा। ज़्यादातर उसको भी कांसी, आम आदमी उसको भी कांसी मान लेता है। वो कांसी, उसको काली कांसी कहा जाता है आयुर्वेद में। आयुर्वेद जो शास्त्र के अनुसार वो जो ये बच्चों को ही होती हैं, 1 साल से ऊपर के जो बच्चे होते हैं उन बच्चों को होती हैं। वो इसमें बच्चे जैसे खेलते खेलते एकदम में वो बोलते रहते हैं, उनको ज़्यादा बहुत कांसी आने लग जाती है। उसको वो सांस लेने में भी थोड़ी तकलीफ होती है बच्चों को, और वो कांसते कांसते नीला पड़ जाता है। और ये काली कांसी एक सूखी कांसी होती है। इसमें जैसे कफ वगैरह नहीं आता, और कभी कभी वो बच्चा जैसे लोटपोट हो जाता है और वो कई बार कांसते कांसते उल्टी भी कर देता। तो इसका उपचार हम जानते हैं। इसके जो उपचार क्या है? इसका जो पहला उपचार है, आप नोट कर लीजिए ताकि आपको मतलब आपके हेल्प मिल सके। थोड़ी सी फिटकरी तवे पर फुला ले। थोड़ी सी आप फिटकरी लो, उसको तवे पर थोड़ा सा गरम करके फुला लो, और उसमें से एक एक चुटकी दवा को मतलब शहद के साथ आप बच्चे को, जो काली कांसी हो रही है वो रोगी को, वो आप सुबह शाम उसको एक चुटकी शहद के साथ मिलाकर दें। और दूसरा जो उपचार हम बताने जा रहे हैं उसको अभी आप नोट कर ले और ध्यान से सुने। मुलेठी 3 ग्राम, मुनक्का का जो है उसका बीज आप निकाल लीजिए। मुनक्का के आप 4 दाने ले लीजिए, 4 मुनक्का आप ले लीजिए। वो गाँव जवान 3 ग्राम, लसोड़ा दो नग लसोड़ा आता, दो नग ले लीजिए, 2 पीस आप ले लीजिए। और थोड़ी सी सौंफ ले लीजिए, महीन वाली बारीक सौंफ आपको लेनी है, 2 ग्राम। सबको 1 कप पानी में उबाल ले, उसका एक तरह से काढ़ा बना ले, और उसमें 2 ग्राम खमीरा बनफसा, ये यूनानी मेडिसिन की मेडिकल दुकान पे मिल जाएगी, मेडिकल स्टोर पे, खमीरा बनफसा। अगर आपको खमीरा बनफसा न मिले तो आप शहद मिलाकर भी इसका उपयोग कर सकते हैं। और ये
काली कांसी की बेजोड़ दवा है। बेजोड़ उसको माना जाता है कि जिसका कोई इसके बराबर, मतलब कोई इसका कोई जोड़ नहीं है, मतलब अछूत दवा है ये, बिल्कुल कारगर दवा है। अब आप ये तीसरा उपचार को नोट कर लीजिए। कच्ची पक्की हल्दी भूनकर बच्चे को चौथाई चम्मच चूर्ण सुबह शाम पानी के साथ दे दे। जो थोड़ी सी हल्दी को भून ले और उसको चौथाई चम्मच उसका हल्दी का जो चूर्ण है वो पानी के साथ पिला दे। और अगला जो उपचार है, 2 बूंद लहसुन का रस। लहसुन तो हर घर में मिल ही जाता है, आप के पास उपलब्ध हो तो 2 बूंद उसका रस आप निकाल लीजिए थोड़ा, और शहद के साथ उसको बच्चे को चटाए, जैसे अंगली से उसको आप चटा दे तो वो भी उसको काली कांसी में बहुत फायदेमंद रहेगा। और अगला जो उपचार है उसको भी आप नोट कर लीजिए। 5 काली मिर्च का चूर्ण शहद के साथ सुबह शाम बच्चे को चटाए। तो इस तरह से ये काली कांसी के ये बहुत कारगर उपचार हैं। तो इनको आप ज़रूर एक बार ट्राई करो, बहुत फ़ायदा मिलेगा। और ये एलोपैथिक दवाइयाँ, अंग्रेजी दवाइयों के चक्कर में आप न पड़े, पहले ये आयुर्वेदिक, यूनानी और ये घरेलू उपचार थोड़ा आप करके देखें। अगर फ़ायदा हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद ही अगर फ़ायदा नहीं हो रहा तो फिर आप एलोपैथी को अगर को दिखाया आपने, तो पहले आपको ये घरेलू उपचार ही करना चाहिए, ताकि आपके समय और पैसे की बचत हो और स्वास्थ्य को भी हानि नहीं पहुँचे आपके परिवार में। तो ये अब इसमें थोड़ा सा कुछ बातों का पालन भी करना पड़ेगा। तो इस तरह से ये हैं, परहेज वगैरह भी हैं। तो जैसे धूप में बैठना, बहुत गर्म और ठंडी चीज़ों का सेवन और धुएं में रहना, आलू, मूली, ठंडे फल आदि चीज़ों से बचे। मतलब धूप में भी कम बैठना चाहिए, और न तो ज़्यादा गर्म चीज़ों का सेवन करें, न ज़्यादा ठंडी चीज़ों का सेवन करें, और धुआं वगैरह जहाँ होता है वहाँ न रहे। तो और मूली और आलू वगैरह ये चीज़ें भी न खाए। और जिसके भी काली कांसी है उसको मूंग की दाल आप खिला सकते हो। तोरई की सब्जी और बकरी का दूध और हल्का और जल्दी पचने वाला खाना ही आप रोगी को दे। और तेल
तेल घी वगैरह तली हुई चीज़ों से भी परहेज करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। अगर हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटी के निशान को भी टच कर दे ताकि आपको हमारा वीडियो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। जय भारत। थैंक यू वेरी मच।